हमारे पास होता है that my HCF multiplied with the LCM is going to give me the product of two numbers. Is going to give me product of two numbers. Correct? Apart from that, if it has been given that let's say your HCF is equal to X. Let's say your HCF is equal to X. Right? In that case, your numbers will be of the format XA and XB. Right? Condition being A and B are co-primes. Right? Condition being A and B are co-primes. Right? And your LCM would be equal to XAB. Correct? अब इस टर्म्स में समझना थोड़ा मुश्किल हो रहा होगा, तो एक एग्जांपल के थ्रू मैं आपको समझाता हूं कि लेट्स से इट हैज बीन गिवन द HCF ऑफ टू नंबर्स इज 12. In that case, your first number will be 12A, your second number will be 12B, and similarly, your LCM is going to be 12AB. Correct? So this is what it means कि अगर HCF X है तो आपके नंबर्स XA और XB होंगे. यहाँ X बेसिकली एक कांस्टेंट है, ठीक है, यहाँ पे X कांस्टेंट है, एक वेरिएबल नहीं है. वहां पे एक जनरल फॉर्म लेने के लिए मैंने उसको एक X वेरिएबल दिया है, अदरवाइज इट्स अ कांस्टेंट अवेलेबल टू मी. राइट? अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन करके देखते हैं. सेम वैल्यूज को लेते हैं कि लेट्स से द क्वेश्चन इज कि द HCF ऑफ टू नंबर्स इज 12. ठीक है, मैं लिख भी देता हूं क्वेश्चन. HCF ऑफ टू नंबर्स इज 12. HCF ऑफ टू नंबर्स is 12. Their sum is 120. How many such pairs exist? How many such pairs exist? Correct? Let's say this is the question. तो मेरे को क्या पता है कि उनका HCF क्या है बॉस? मेरा HCF is 12. तो मेरे नंबर्स क्या होंगे? 12A, नंबर क्या होगा? 12B. करेक्ट? मेरे को क्या बोला है कि their sum is 120. करेक्ट? So what I have been given is that 12A plus 12B is equal to 120. करेक्ट? 12 कॉमन ले लो, A plus B is equal to 10. अच्छा, A plus B equal to 10 का क्या पॉसिबिलिटी है भाई? A plus 12 is equal to A plus B is equal to 10 का पॉसिबिलिटी है 1 plus 9, 2 plus 8, 3 plus 7, 4 plus 6, 5 plus 5. करेक्ट? ऑर्डर्ड पेयर बताने हैं. लेट्स से इसको मैं स्पेसिफाई कर देता हूं. ऑर्डर्ड पेयर बताने हैं. राइट? तो ऑर्डर्ड पेयर अगर बताने हैं तो आई ऑल्सो हैव 6 plus 4, आई ऑल्सो हैव 8 plus 2, 7 plus 3, आई ऑल्सो हैव 8 plus 2, एंड आई ऑल्सो हैव 9 plus 1. राइट? बट क्या ये सारे 9 सोल्यूशन है मेरे? नहीं, ऐसा नहीं होता है. क्यों? क्योंकि आपके नंबर्स एक्चुअली में किस फॉर्मेट के हैं? 12A और 12B फॉर्मेट के हैं, और उनके HCF के लिए बोल दिया है कि HCF 12 होना चाहिए. तो अगर मेरा A का वैल्यू 1 है और B का वैल्यू 9 है, तो मेरे नंबर्स क्या होंगे यार? मेरे नंबर्स होंगे 12 and 108. क्या इनका HCF 12 है? हाँ भाई है. तो ये एक करेक्ट सॉल्यूशन है. सेकेंड क्या है? मेरा नंबर है 24 और 96. क्या इनका HCF जो है 12 है? नो, द HCF इज 24, क्योंकि 24 खुद 96 का फैक्टर है. सो दिस मे बी अ सॉल्यूशन फॉर A plus B equal to 10, but it is not a solution for the numbers being 12A and 12B, HCF 12 and summation 120. राइट? तो ये निकालने के बाद लाइक जो भी इक्वेशन आपको दी है वहां से जो भी आपको पॉसिबिलिटीज निकलती हैं, not all possibilities are your correct solution. You still have to cross check with the basic condition given into the question. वो आपको क्रॉस चेक करना पड़ेगा. राइट? थर्ड के केस में आते हैं 3 and 7. 3 and 7 का मतलब क्या हो गया? 36 and 84. 36 and 84 क्या कॉमन है? 12 कॉमन है. 12 के बाद 36 का आता है 18. 18 में 84 नहीं जाता है. सो दिस इज अ करेक्ट सोल्यूशन. 4 and 6. 4 and 6 का मतलब हो गया 48, 72. इनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो है 24 है. दिस इज नॉट अ राइट आंसर. 5 and 5, 60 and 60, बट ऑब्वियस है 60 ही हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, 12 नहीं है. करेक्ट? 6 and 4. 6 and 4 is what? 72 and 48. Again same thing. This is not a solution. 7 and 3 is a solution. 8 and 2 is not a solution. Right? 9 and 1 is a solution. So how many solutions do we get? We get 4 possible solutions for 4 ordered pair for this particular question. Right? So hope this is clear. In the next video, we'll be solving 2 more questions on the basis of HCF LCM. Right?